मैं चाहता हूं कि इस घड़ी में अगला नाम मैं बुलाऊं, भाई मुसव्विर रहमान साहब हमारे बीच में हैं, पर मैं कहना चाहता हूं उनके लिए, कई बार मेरे पुराने मित्र हैं पर बहुत कम मुलाकात हो पाती है, वो भी मसरूफ़ रहते हैं, थोड़ा बहुत मैं भी आवारागर्दी करता रहता हूं इस चक्कर में, तो कभी वो नहीं मिलते, कभी मैं नहीं मिलता, लेकिन मैं उनको बुलाऊँ सिर्फ उनकी अगुवाई में, कहना चाहता हूँ कि धीरे धीरे अश्क पनपना रहने दे, धीरे धीरे अश्क पनपना रहने दे, आंखों में कोई तो सपना रहने दे, अरे जमाने खुद को कितना बदलूं मैं, कुछ तो मुझ में मेरा अपना रहने दे, कुछ तो मुझ में। एक बार जोरदार तालियां भाई मुसव्विर रहमान साहब के लिए। शुक्रिया दीपक भाई। मैं डॉक्टर मृदुला टंडन साहिबा को मुबारकबाद देता हूँ कि उन्होंने इतना खूबसूरत आयोजन किया, उन्होंने ये परिकल्पना की इस पूरे आयोजन की, और यकीन है कि यहाँ से निकली हुई मोहब्बत की बात बहुत दूर तक जाएगी। हमारे मुशायरों के आबरू पूरी दुनिया में निज़ामत और शायरी के हवाले से जाने जाने वाले मोहतरम मंसूर उस्मानी साहब तशरीफ़ रखते हैं, भाई फरहान वास्ती साहब, पूरी उर्दू दुनिया उनसे वाकिफ़ है, भाई रंजीत चौहान साहब यहाँ तशरीफ़ रखते हैं, अपने आप में एक पूरा इदारा, पूरी संस्था है, ज़िया ज़मीर साहब तशरीफ़ रखते हैं, और दिलदार दहलवी साहब भी बहुत अच्छे शायर हमारे बीच तशरीफ़ रखते हैं, और तमाम आप सब लोग, तो ये एक कहें कि हिंदी गीत और गज़ल का बहुत बड़ा नाम, हस्ताक्षर, लीजेंड मैं उनको कहता हूँ, कुंवर बेचैन साहब, उनकी सदारत में हम पढ़ रहे हैं, और दीक्षित धनकौरी साहब जिन्होंने हिंदी गज़ल के लिए बहुत काम किया है, ज़ाहिर है पूरी ज़िंदगी लगाई है, इन सब की उपस्थिति, और मैं शुरू करता हूँ। जानो दिल सुनसान है उजड़े कबीलों की तरह, जानो दिल सुनसान है उजड़े कबीलों की तरह, ख्वाहिशें खामोश हैं बेबस फसीलों की तरह, और जिस तरह पूरा माहौल के जिस तरह चाहा हमें उपयोग में लाया गया, जिस तरह चाहा हमें उपयोग में लाया गया, हम रहे दीवार में पैवस्त कीलों की तरह, बहुत अच्छे भाई, हम रहे दीवार में पैवस्त कीलों की तरह, और जिस तरह चाहा हमें उपयोग में लाया गया, हम रहे दीवार में पैवस्त कीलों की तरह, एक ज़रा सी गंध क्या पाई के मंडराने लगी, एक ज़रा सी गंध क्या पाई के मंडराने लगी, कुछ तमन्नाएं हैं मुर्दा खोर चीलों की तरह, क्या कुछ तमन्नाएं हैं मुर्दा खोर चीलों की तरह, बहुत अच्छे भाई वाह, बहुत शुक्रिया, कुछ तमन्नाएं हैं मुर्दा खोर चीलों की तरह, वो ज़माना और था हर बात पर कहते थे जी, कि वो ज़माना और था हर बात पर कहते थे जी, अब जिरह करने लगे बच्चे वकीलों की तरह, कि अब जिरह करने लगे बच्चे वकीलों की तरह, वो ज़माना और था हर बात पर कहते थे जी, अब जिरह करने लगे बच्चे वकीलों की तरह। और देखिए कि सारी बात न पूछा कर, सारी बात न पूछा कर, कुछ खुद भी तो समझा कर, सारी बात न पूछा कर, कुछ खुद भी तो समझा कर, उसने मंजिल पातो ली लेकिन मुझको भटका कर, कि उसने मंजिल पातो ली, थोड़ा सा माहौल, आप जितने लोग हैं वो जाहिर है कि कविता प्रेमी बैठे हुए हैं, अगर माहौल बना दें तो हम लोगों का यहाँ स्टेज पर खड़ा होना सफल होगा, कि सारी बात न पूछा कर, कुछ खुद भी तो समझा कर, उसने मंजिल पा तो ली लेकिन मुझको भटका कर, और दरवाजे कुछ छोटे हैं, कि दरवाजे कुछ छोटे हैं थोड़ा झुक कर निकला कर, बहुत अच्छे, कि दरवाजे कुछ छोटे हैं थोड़ा झुक कर निकला कर, लोग तुझे पहचानेंगे, कि लोग तुझे पहचानेंगे हर दिन नया तमाशा कर, लोग तुझे, कि लोग तुझे पहचानेंगे
हर दिन नया तमाशा कर। बहुत शुक्रिया। सारी बात न पूछा कर, कुछ खुद भी तो समझा कर, उसने मंजिल पा तो ली लेकिन मुझको भटका कर, दरवाजे कुछ छोटे हैं थोड़ा झुककर निकला कर, दरवाजे कुछ छोटे हैं थोड़ा झुककर निकला कर, लोग तुझे पहचानेंगे हर दिन नया तमाशा कर। और ये भी शेर हो गया है कि पकने को है सुर्ख अनार, पकने को है सुर्ख अनार, जीना धीरे उतरा कर। बहुत शुक्रिया। पकने को है सुर्ख अनार, जीना धीरे उतरा कर। बहुत शुक्रिया, आपने माहौल बना दिया है, मैं हिम्मत हो गई है जी। शुक्रिया बात को के रात में ख्वाब जो सजाता हूँ, रात में ख्वाब जो सजाता हूँ, दिन निकलता है भूल जाता हूँ। रात में ख्वाब जो सजाता हूँ, दिन निकलता है भूल जाता हूँ, और आजकल वो भी कुछ नहीं कहता, आजकल वो भी कुछ नहीं कहता, मैं भी खामोश लौट आता हूँ। बहुत खूब, बहुत शुक्रिया। आजकल वो भी कुछ नहीं कहता, मैं भी खामोश लौट आता हूँ, ज्वार भाटा मेरी रगों में है, ज्वार भाटा मेरी रगों में है, मैं समंदर समेट लाता हूँ। ज्वार भाटा मेरी रगों में है, ज्वार भाटा मेरी रगों में है, मैं समंदर समेट लाता हूँ, मैं समंदर समेट लाता हूँ। और ये शेर नाजुक शेर के, मेरे कमरे में सिर्फ कागज़ हैं, मेरे कमरे में सिर्फ कागज़ हैं, मैं चरागों से खौफ खाता हूँ। क्या कहने, क्या कहने, वाह बहुत अच्छे। कि मेरे कमरे में सिर्फ कागज़ हैं, मेरे कमरे में सिर्फ कागज़ हैं, मैं चरागों से खौफ खाता हूँ, मैं चरागों से खौफ खाता हूँ। और ये भी शेर देख लीजिए कि किसकी बाहों में टूटना था मुझे, कि किसकी बाहों में टूटना था मुझे, किसकी बाहों में छटपटाता हूँ। बहुत खूब भाई, वाह बहुत अच्छा, बहुत अच्छे, बहुत अच्छा, बहुत शुक्रिया। कि किसकी बाहों में टूटना था मुझे। बहुत शुक्रिया फरहान भाई, बहुत मन से जी। मेरे कमरे में सिर्फ कागज़ हैं, मैं चरागों से खौफ खाता हूँ, किसकी बाहों में टूटना था मुझे, किसकी बाहों में छटपटाता हूँ। चांदनी झूलती है कांधे पर, चांदनी झूलती है कांधे पर, चांद को गोद में खिलाता हूँ। कि चांदनी झूलती है कांधे पर, चांद को गोद में खिलाता हूँ। मेरे कमरे में सिर्फ कागज़ हैं, मैं चरागों से खौफ खाता हूँ। और शेर ये भी देखिए कि रात कटती है आसमानों पर, रात कटती है आसमानों पर, रात कटती है आसमानों पर, दिन में रात कटती है आसमानों पर, दिन को मैं बकरियाँ चराता हूँ। रात कटती है आसमानों पर, रात कटती है आसमानों पर, रात कटती है आसमानों पर, दिन को मैं बकरियां चराता हूं। और ये भी कि देवताएं के अप्सराएं मुझे बुलाती हैं, अप्सराएं मुझे बुलाती हैं, देवताओं को मैं बुलाता हूँ। बहुत अच्छे, वाह वाह। पीपल के पेड़ के नीचे तो देवता का आह्वान किया जाता, कि अप्सराएं मुझे बुलाती हैं, देवताओं को मैं बुलाता हूँ, देवताओं को मैं बुलाता हूँ। शुक्रिया बहुत बहुत। गीत पढ़ दीजिए। गीत मैं जी जी पढ़ता हूँ, एक दो शेर और पढ़ दूँ सर अगर। यूँ आने वाले अकेले पन के लिए मैं यादें बना रहा हूँ। सुनिए, चूँकि बहुत अच्छे सुनने वाले तशरीफ़ रखते हैं इसलिए
कोशिश कर रहा हूँ कि यूँ आने वाले अकेलेपन के लिए मैं यादें बना रहा हूँ, कि यूँ आने वाले अकेलेपन के लिए मैं यादें बना रहा हूँ, कि उसके नज़दीक बैठकर कुछ फजूल बातें बना रहा हूँ। यूँ आने वाले अकेलेपन के लिए मैं यादें बना रहा हूँ, कि उसके नज़दीक बैठकर कुछ फजूल बातें बना रहा हूँ। उदास मौसम, उदास झूले, उदास फिरते हैं सब परिंदे। उदास मौसम, उदास झूले, उदास फिरते हैं सब परिंदे, सो इनके खातिर मैं बाजुओं से शजर में शाखें बना रहा हूँ। बहुत अच्छे। कि उदास मौसम, बहुत शुक्रिया, कि उदास मौसम, उदास झूले, उदास फिरते हैं सब परिंदे, सो इनके खातिर मैं बाजुओं से शजर में शाखें बना रहा हूँ, शजर में शाखें बना रहा हूँ। मैं जानता हूँ वो खुद गरज है, पर इस तबीयत का कोई हल है। मैं जानता हूँ वो खुद गरज है, पर इस तबीयत का कोई हल है। मैं जानता हूँ वो खुद गरज है, पर इस तबीयत का कोई हल है। वो मेरे दिन खाक कर रहा है, मैं उसकी रातें बना रहा हूँ। वो मेरे दिन खाक कर रहा है, मैं उसकी रातें बना रहा हूँ, मैं उसकी रातें बना रहा हूँ। और शेर, आखिरी शेर इस गज़ल का, कि मैं उसकी रातें बना रहा हूँ। मुझे खुद अपने बदन से किरणें निकलती महसूस हो रही हैं। मुझे खुद अपने बदन से किरणें निकलती महसूस हो रही हैं। मैं कैनवस पर हसीन लड़की की शोख आंखें बना रहा हूँ। वाह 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 वाह, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। दीक्षित जी ने आदेश किया है गीत के लिए और उन्हें पसंद है, तो मैं कोशिश करता हूँ। मंसूर भाई जी। मैं धूप नहीं, मैं छांव नहीं, एहसास तेरे अंतर मन का। मैं धूप नहीं, मैं छांव नहीं, एहसास तेरे अंतर मन का। मैं कदम कदम का साथी हूँ, मैं छलिया नहीं कि छल जाऊँ, मैं छलिया नहीं कि छल जाऊँ। मैं घोर समर्थक चेतन का, जड़ता का किया विरोध सदा। मैं घोर समर्थक चेतन का, जड़ता का किया विरोध सदा। फिर भी मुझ में जड़ता चेतन दोनों का रहता बोध सदा। है अंतर निहित सृजन मुझ में, मैं संभव करूं असंभव को। मेरा पथ माना सरल नहीं, फिर भी डरते अवरोध सदा। मैं पथ की इन बाधाओं को, मैं पथ की इन बाधाओं को कदमों के तले कुचल जाऊं। मैं छलिया नहीं कि छल जाऊं, मैं छलिया नहीं कि छल जाऊं। बहुत शुक्रिया, बहुत मन से सुन रहे हैं, लेकिन जहां ज़रूरत है वहां साथ भी दीजिएगा। कि मैं छलिया नहीं कि छल जाऊं, चलता ही रहा निरंतर मैं, पथ में न तनिक विश्राम किया। चलता ही रहा निरंतर मैं, पथ में न तनिक विश्राम किया। मन चिंताओं से मुक्ति रहा, संघर्ष मगर अविराम किया। मेरे साहस के मधुर गीत कल कल कर गाती सरिताएं। मेरे ध्रुव निश्चय को देखा, पर्वत ने विनत प्रणाम किया। मेरे ध्रुव निश्चय को देखा, पर्वत ने विनत प्रणाम किया। लेकिन मीठी मुस्कानों पर, लेकिन मीठी मुस्कानों पर हिमखंड समान पिघल जाऊं। मैं छलिया नहीं कि छल जाऊं, मैं छलिया नहीं कि छल जाऊं। और ये बंद खास तौर से
मैं छलिया नहीं कि छल जाऊं, है परम शून्य आकाश इसे कब किसने छू कर देखा है, है परम शून्य आकाश इसे कब किसने छू कर देखा है, धरती अंबर मिल रहे जहां वो क्षितिज दृष्टि भ्रम रेखा है, है परम शून्य आकाश इसे कब किसने छू कर देखा है, धरती अंबर मिल रहे जहां वो क्षितिज दृष्टि भ्रम रेखा है, ये कुछ भी नहीं मगर फिर भी इन सब को है आकार मिला, ये मेरी पूजा का फल है मेरे सपनों का लेखा है, मेरे कारण दीपक जलता, मेरे कारण दीपक जलता, मैं दीप शिखा पर जल जाऊं, मैं छलिया नहीं कि छल जाऊं, मैं छलिया नहीं कि छल जाऊं, मैं छलिया नहीं कि छल जाऊं। और अंतिम बंद ये छलिया कौन है कि मैं छलिया नहीं कि छल जाऊं, अस्तित्व मेरा है पर अब भी शायद तुझको विश्वास नहीं, अस्तित्व मेरा है पर अब भी शायद तुझको विश्वास नहीं, मैं तेरे अंतर मन में हूँ लेकिन तुझको आभास नहीं, मैं एक शब्द की परिभाषा, मैं एक शब्द की परिभाषा, सारा जग मुझको प्रेम कहे सीने पर रख कर हाथ कहो क्या ये मेरा आवास नहीं, सीने पर रख कर हाथ कहो क्या ये मेरा आवास नहीं, मैं साहस सत्य समर्पण हूँ, मैं साहस सत्य समर्पण हूँ, जिस रूप में चाहूँ ढल जाऊँ, मैं छलिया नहीं कि छल जाऊँ, मैं छलिया नहीं कि छल जाऊँ, लेकिन मीठी मुस्कानों पर हिमखंड समान पिघल जाऊँ, मैं छलिया नहीं कि छल जाऊँ। बहुत शुक्रिया।